तो जनाब, जैसे मैंने आपको बताया था कि हम जा रहे हैं दुनिया के वो यानी जहाँ पे कितने 80 के करीब 80 कंफर्म 80 वॉल्केनोज हैं, जो अभी कुछ देर पहले मैंने आपको वीडियो दिखाई थी। सो पहले हमने डिसाइड किया था कि हम हाइक करें, मगर हाइकिंग के लिए भी इतनी एनर्जी नहीं थी क्योंकि कल ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत दूर लंबे लंबे ट्रैवल किए हैं, रास्ते में भी आज भी हम सुबह से घूम ही रहे हैं। तो इस वक्त हमने डिसाइड किया कि हमें यहाँ से ट्रेन लेनी चाहिए और बाय ट्रेन हम लोग उन वॉल्केनोज में पहुँचेंगे जिनकी हिस्ट्री 350 मिलियन ईयर्स ओल्ड है। ये हमारी ट्रेन खड़ी है और अब मेरे साथ चलिए ट्रेन के अंदर।